Now let's see the types of plasmids. Types of plasmids. There are several types of the plasmids. The first type of plasmid is known as the sex plasmid, or also known as F plasmid, where F stands for, F ka matlab kya hota hai yahan pe, F stands for fertility plasmids. Theek hai, to ye the bacterial cells which contains F plasmid, they have the, suppose this is a bacterial cell and it has F plasmid, this is the main DNA and this is plasmid DNA, theek hai, and this plasmid DNA is the F plasmid, theek hai, this is main DNA. Maine pehle bhi aapko bataya tha ki do, the main DNA and plasmid DNA, they both are double stranded, they are coiled, but for the simplicity I am drawing a single coil here, a single DNA here, theek hai, single strand of the DNA. So the bacteria in which the plasmid DNA is present, they have the ability to form the sex pili, theek hai, this sex pili later it forms conjugation tube, jo ki hum baad mein dekhenge when we will discuss the conjugation, the method of the genetic recombination. So ye jo plasmid jisme ye jo bacterials hai jisme F plasmid present rahega, they have the capability to form the sex pili, and such bacterial cells are known as the male F plus cell, or the male cell, or the donor cell. So the cell is also known as F plus cell or male cell, male bacterial cell, or the donor bacterial cells. Okay, donor means it will transfer the genetic material from their cell to the female cell. Let's see what is the female cell. This is the bacterial cell, where another bacterial cell where only the main DNA is present but the plasmid DNA is absent. Such type of cells, they don't have the ability to form this type of the sex pili. Unme sex pili form karne ki ability nahi hogi, and such cells are known as the F minus cell or female cell, or they are also known as recipient cell. Ab ye kya hota hai, jo ye sex pili hai, it will form a conjugation tube, it will attach with the female cell and form a conjugation tube, and helps in the transfer of the genetic material. That is why this cell is known as F cell or the donor cell, and this is known as the recipient cell. Okay? Ab now why it is known as sex plasmid? Isko sex plasmid kyun kehte hai? Because it determines the sex of the cell. Okay? Sex plasmid kyun kehte hai? Because it determines the sex of the cell. जिस सेल में सेक्स प्लाज्मिड प्रेजेंट रहेगा उस सेल को हम मेल सेल बोलेंगे या डोनर सेल बोलेंगे, जिस सेल में एफ प्लाज्मिड एब्सेंट रहेगा उसको बोलेंगे फीमेल सेल, राइट. अब एक और कंडीशन होती है जहां पे कि प्लाज्मिड डीएनए इज फाउंड इन द इंटीग्रेटेड फॉर्म विद द मेन डीएनए. लेट्स सी, सपोज दिस इज अ बैक्टीरियल सेल. इन दिस सेल दिस प्लाज्मिड डीएनए इज इंटीग्रेटेड विद द मेन डीएनए. This is main DNA, and in this main DNA the plasmid DNA is integrated. This is plasmid DNA and this is main DNA. Such cell, और जब प्लाज्मिक डीएनए और मेन डीएनए इंटीग्रेटेड फॉर्म में रहता है तब हम इसको क्या कहते हैं, मैंने पहले भी बताया है, इट इज नोन एज द एपिसोम्स. ठीक है, so such cell where the main DNA and the plasmid DNA are present in the integrated condition, such cells are known as HFR cells or
सुपर मेल सेल और द मेटा मेल. ठीक है, अब इसमें प्लाज्मिड डीएनए है तो दिस सेल हैज ऑल्सो द एबिलिटी टू फॉर्म द सेक्स पिलाई. तो ये सेल भी क्या होगा, ये भी सेक्स पिलाई फॉर्म करेगा. ठीक है, नाउ एच एफ आर मीन्स व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ एच एफ आर, हाई, राइट डाउन, हाई फ्रीक्वेंसी रिकॉम्बिनेंट सेल्स. एच एफ आर स्टैंड्स फॉर हाई फ्रीक्वेंसी रिकॉम्बिनेंट सेल्स, राइट. सो दिस इज द सेक्स प्लाज्मिड. नेक्स्ट टाइप ऑफ द प्लाज्मिड इज डिग्रेडेटिव प्लाज्मिड. डिग्रेडेटिव प्लाज्मिड के साथ जिन साइंटिस्ट ने सबसे ज्यादा काम किया, हु इज फेमस फॉर हिज वर्क विद द डिग्रेडेटिव प्लाज्मिड इज आनंद मोहन चक्रवर्ती. आनंद मोहन चक्रवर्ती, उन्होंने क्या किया था कि एक बैक्टीरिया दैट इज सीरोमोनास पुटिडा, उसमें चार तरीके की प्लाज्मिड्स को इंटीग्रेट किया. ठीक है, चार तरीके के प्लाज्मिड्स को इंटीग्रेट किया विच हैव द कैपेबिलिटी टू हाइड्रोलाइज द हाइड्रोकार्बन्स प्रेजेंट इन द पेट्रोलियम. ठीक है, तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया, एक सुपर बग बनाया. ठीक है, एंड दैट सुपर बग इज सीरोमोनास पुटिडा विच इज अ बैक्टीरिया. तो ही फॉर्म अ सुपर बग एंड दैट सुपर बग इज सीरोमोनास पुटिडा इन विच ही इंटीग्रेटेड फोर टाइप्स ऑफ प्लाज्मिड्स एंड ऑल दीज प्लाज्मिड्स हैव द एबिलिटी टू डाइजेस्ट द हाइड्रोकार्बन. दे हैव द एबिलिटी टू डाइजेस्ट हाइड्रोकार्बन्स प्रेजेंट इन द पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स. ठीक है, नाउ लेट्स सी व्हाट आर, अभी ये चार तरीके के जो प्लाज्मिड थे, चारों अलग अलग तरीके के हाइड्रोकार्बन को डाइजेस्ट कर रहे थे. लेट्स सी व्हाट आर दोज फोर टाइप्स ऑफ द हाइड्रोकार्बन्स व्हिच दे आर डाइजेस्टिंग. दे हैव द कैपेबिलिटी टू डाइजेस्ट द कैम्फर. Octane, xylene, and naphthalene. तो ये चार हाइड्रोकार्बन्स थे जिनके वो डाइजेस्ट करने के लिए उन्होंने चार डिफरेंट टाइप्स के प्लाज्मिड्स को इंटीग्रेट किया इस बैक्टीरिया डेट इज सीरोमोनास पुटिडा. इसीलिए सीरोमोनास पुटिडा इज ऑल्सो नोन एज पेट्रोलियम ईटर. दिस बैक्टीरिया इज ऑल्सो नोन एज पेट्रोलियम ईटर. ठीक है, अब ना दिस प्रोसेस इन विच द लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर यूटिलाइज टू कंट्रोल द पोल्यूशन इज नोन एज द बायो रिमेडिएशन. द प्रोसेस इन विच द लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर यूटिलाइज टू कंट्रोल द पोल्यूशन, बेसिकली दे आर causing pollution, so to control the pollution they utilize, he integrated four types of the plasmids and he made a super bug. Now this super bug is utilized to control the pollution. So the process in which the living organisms are utilized to control the pollution is known as bioremediation. क्या हो गया बायो रेमिडिएशन,
It is the process living organisms are utilized, LO लिखा है मैंने living organism के लिए, LO are utilized to control pollution. तो यहाँ पे जो है Pseudomonas putida को utilize कर रहे हैं pollution control करने के लिए. Next type of plasmid is call plasmid. Call plasmid has the ability to produce toxin and to kill the bacteria, those bacterias in which the call plasmids are absent. ठीक है? Call plasmid में क्या होता है? The bacteria where the call plasmids are present, there the call plasmid has the ability to produce the toxin like the colicin and the bacitracins, and they have the ability with the help of these toxins they kill those bacteria where the call plasmid is absent, right? So call plasmid क्या होता है? It secretes the toxin, it produces the toxins. Which are the toxins? Like colicins and bacitracins. ठीक है? अब ये जो इस toxin की help से ये क्या कर रहा है? इन toxins की help से it will kills the those bacteria where call plasmids are absent. ठीक है? So this is about the call plasmid. Next type of plasmid is R plasmid, or which is also known as, which contains a factor, resistant transfer factor. ठीक है? Resistant R plasmid. This plasmid consists of resistant transfer factor, also known as RTF. ठीक है? इसमें क्या होता है? They have the resistance. जिन भी bacteria में ये plasmid रहेगा, उन bacteria में they have the resistance towards the antibiotics, towards the ultraviolet rays and the heavy metals. So they bacteria, such bacteria in which the R plasmid is present, they remain protected from the antibiotics, from ultraviolet rays and the heavy metals. So they have the resistance, they have the resistance to antibiotics, ultraviolet rays, UV rays and heavy metals. तो ऐसे वो भी जैसे जिन plasmids, जिन bacteria में R plasmid होगा, such bacterias have the ability of the resistance to antibiotic, UV rays and heavy metals. And the last type of the plasmid is TI plasmid. TI plasmid, which is also known as tumor inducing plasmid. मैं इसमें एक example ले रही हूँ, जिस bacteria में tumor inducing plasmid present होता है is the agrobacterium tumefaciens. tumefaciens. ठीक है? इस bacteria में, this bacteria has the natural capacity to attack on the plants. To attack on the basically root side of the plant and on the lower part of the plant, so and causes the and it causes their
ट्यूमर्स. ठीक है, तो जैसे मान लो ये कोई प्लांट है, ये सॉयल सॉयल में प्लांट ग्रो किया है. इस सॉयल में क्या हो रहा है, बैक्टीरिया एग्रो बैक्टीरियम टूमिफिशियंस है. ये क्या करेगा, आई एम सपोज दिस इज अ प्लांट. ठीक है, तो दिस बैक्टीरिया हैज द कैपेसिटी टू अटैक ऑन द प्लांट एंड फॉर्म अ ट्यूमर लाइक दिस. ठीक है, दिस इज द ट्यूमर, दिस इज द ट्यूमरस ग्रोथ. ठीक है, तो ऐसे दिस सच टाइप ऑफ डिजीज, दिस डिजीज इज नोन एज क्राउन गॉल डिजीज. क्राउन गॉल डिजीज, दिस डिजीज इज कॉज्ड बाय द बैक्टीरिया एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिशियंस. ठीक है, ये बैक्टीरिया बेसिकली, दिस बैक्टीरिया इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसफर ऑफ जेनेटिक मटीरियल. ये एग्रोबैक्टीरियम अपना जेनेटिक मटीरियल किसमें ट्रांसफर कर दे रहा है, इस प्लांट में ट्रांसफर कर देगा. ट्रांसफर करने के बाद वो प्लांट के डीएनए के साथ इसके बैक्टीरिया इनकॉर्पोरेट होंगे. प्लांट के सेल में जो डीएनए प्रेजेंट है उनके साथ इस बैक्टीरिया के डीएनए इनकॉर्पोरेट होंगे, इंटीग्रेट होंगे, एंड दे विल हेल्प इन द फॉर्मेशन ऑफ ट्यूमर. और इस तरीके से ट्यूमर फॉर्म होगा एंड इट कॉज अ डिजीज, विच दिस डिजीज इज नोन एज क्राउन गॉल डिजीज. और बैक्टीरिया, इस बैक्टीरिया की इसी कैपेसिटी को जिसमें से जिसमें कि इट हेल्प्स इन द ट्रांसफर ऑफ द जेनेटिक मटेरियल इज यूटिलाइज बाय द जेनेटिक इंजीनियरिंग फॉर द ट्रांसफर ऑफ द जेनेटिक मटेरियल. सो एग्रो बैक्टीरिया, दिस बैक्टीरिया इज यूटिलाइज इन जेनेटिक इंजीनियरिंग वेरी वाइडली वाइडली फॉर द ट्रांसफर ऑफ genetic material. GM stands for genetic material. So these are the five types of the plasmids. Now there was a scientist Christian Graham. In 1884 he developed a technique in of staining the bacteria. ठीक है, and depending upon the reaction of the bacteria against that stain, there are two types of the bacteria, gram positive and gram negative bacteria. So let's see the technique of gram staining. So gram staining, this technique was given by the scientist Christian Graham in 1884. ठीक है, and he gave the staining technique. What he did, he first made a slide of bacterial smear, and he fixed that smear by the heat, by providing heat to that slide. एक slide लिया, उसमें curd का एक पतला सा smear, क्योंकि curd में lactobacillus होता है, bacteria present होता है, तो एक bacterial smear slide पे पतली सी smear बनाई, उसको heat fix किया. ठीक है, तो what he did, he took a slide made a bacterial smear and made a heat fixed, neither right, made a heat fixed bacterial smear. ठीक है, now he performed several steps for the identification of the two types of the bacteria. So the first step of his experiment was staining of bacteria. The first step was staining of bacteria with gram stain or Jenkins
स्टेन, ठीक है, स्टेनिंग ऑफ बैक्टीरिया बाय ग्राम स्टेन, जेंटियन स्टेन और बाय क्रिस्टल वायलेट सॉल्यूशन और बाय द क्रिस्टल वायलेट सॉल्यूशन एंड सॉल्यूशन फॉर 1 मिनट. 1 मिनट तक उसने क्या किया, ये जो बैक्टीरिया की जो स्लाइड थी, बैक्टीरियल स्मियर की जो स्लाइड थी, उसको पहले तो हीट फिक्स किया, उसके बाद उसको 1 मिनट तक के लिए क्रिस्टल वायलेट सॉल्यूशन या ग्राम, जिसको ग्राम स्टेन या जेंटियन स्टेन भी कहते हैं, उसमें 1 मिनट के लिए डिप किया. उसके बाद उसको निकाला, ड्राई करके उसको माइक्रोस्कोप के अंडर नीचे ऑब्जर्व किया, तो व्हाट ही फाउंड, ही फाउंड सेवरल बैक्टीरियल सेल्स विद ब्लूइश पर्पल स्टेन, सेवरल बैक्टीरियल सेल्स विद ब्लूइश पर्पल स्टेन, राइट. इन द सेकेंड स्टेप फर्दर स्टेनिंग ऑफ बैक्टीरिया विद स्टेनिंग ऑफ स्टेनिंग बाय स्टेनिंग ऑफ बैक्टीरिया बाय 0.5% आयोडीन सोल्यूशन, ठीक है, ठीक है. अगेन ही फॉर 1 मिनट, फॉर 1 मिनट, ठीक है. एंड व्हाट ही ऑब्जर्व, अगेन ही ऑब्जर्व ब्लूइश पर्पल बैक्टीरिया अंडर माइक्रोस्कोप, ठीक है, अगेन ब्लूइश पर्पल कलर बैक्टीरिया वॉज फाउंड अंडर द बैक्टीरियाज वर फाउंड अंडर माइक्रोस्कोप. अब इसमें क्या हुआ, जो ये आयोडीन था, आयोडीन ने क्या किया, इट फॉर्म्स अ कॉम्प्लेक्स विद क्रिस्टल वायलेट सोल्यूशन. दिस आयोडीन इट फॉर्म्स अ कॉम्प्लेक्स विद क्रिस्टल वायलेट सोल्यूशन एंड द कॉम्प्लेक्स इज नोन एज क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स. इस कॉम्प्लेक्स ने क्या किया, वट इज इट्स रोल, इट फिक्सेस द स्टेन इन द बैक्टीरियल सेल, ठीक है. आयोडीन सोल्यूशन ने जो सी क्रिस्टल वायलेट के साथ एक कॉम्प्लेक्स बनाया, क्रिस्टल वायलेट आयोडीन सोल्यूशन कॉम्प्लेक्स, ये कॉम्प्लेक्स क्या करता है, इट हेल्प्स इन फिक्सिंग द स्टेन इनसाइड द बैक्टीरियल सेल और उसको अच्छी तरह से फिक्स कर देता है बैक्टीरियल सेल में स्टेन को, ठीक है. दिस इज ड्यू टू दिस रीजन आयोडीन सोल्यूशन इज ऑल्सो नोन एज, आयोडीन सोल्यूशन को और क्या बोलते हैं, इट इज ऑल्सो नोन एज मॉर्डेंट और फिक्सेंट, ठीक है. आयोडीन सोल्यूशन को मॉर्डेंट और फिक्सेंट भी कहा जाता है, ठीक है. अब थर्ड स्टेप में उन्होंने क्या किया, इन द नेक्स्ट स्टेप ही परफॉर्म द डी स्टेनिंग ऑफ बैक्टीरिया. डी स्टेनिंग करने के लिए, बैक्टीरियल स्मेयर की डी स्टेनिंग करने के लिए उन्होंने क्या किया, ही डिप द स्लाइड इन पोलर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट ऑफ एल्कोहल और एसिटोन, ठीक है. सो हेयर इन दिस एक्सपेरिमेंट वी विल टेक एल्कोहल. सो क्रिश्चियन ग्राम ही डिप द स्लाइड इन पोलर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट ऑफ एल्कोहल फॉर द डी स्टेनिंग ऑफ द बैक्टीरिया, ठीक है. थर्ड स्टेप इज डी स्टेनिंग ऑफ बैक्टीरिया. तो इसके लिए क्या किया, ही यूज्ड एल्कोहल और एल्कोहल में 10 से 20 सेकेंड के लिए उन्होंने स्लाइड को डिप किया. उसके बाद उन्होंने फिर से उसको माइक्रोस्कोप के अंडर नीचे ऑब्जर्व किया, तो माइक्रोस्कोप में उन्हें कुछ बैक्टीरिया तो कलरलेस मिले, सम बैक्टीरियाज वर कलरलेस एंड सम रिटेन्ड ब्लू कलर लाइक दिस, ठीक है. तो जो कलरलेस कुछ बैक्टीरिया क्या थे, सम वर कलरलेस, मतलब कुछ बैक्टीरिया में से जो है कलर स्टेन निकल गया था, एंड सम वर सम बैक्टीरिया रिटेन द स्टेन एंड दे वर ग्लोइश पर्पल इन कलर, ठीक है, राइट.
ये क्यों हुआ, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस, लेट्स सी. पहले तो हम ये देखेंगे जिसने जिस बैक्टीरिया में कलर निकल गया, जिसने कलर रिटेन नहीं किया, उन बैक्टीरिया को ग्राम नेगेटिव बोला गया, और जिस बैक्टीरिया ने कलर रिटेन रखा उनको ग्राम पॉजिटिव बोला. ठीक है, सो जो ब्लूइश कलर पर्पल कलर के बैक्टीरिया थे दे आर ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, एंड द कलरलेस बैक्टीरिया आर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया. ठीक है, अब ये कलर क्यों निकला, लेट्स सी द रीजन. ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में क्या होता है, इसकी सेल वॉल थिक होती है. ठीक है, द रीजन ऑफ रिटेनिंग ऑफ द कलर, पहले हम देखेंगे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया ने कलर को क्यों रिटेन किया, स्टेन को क्यों रिटेन किया, और ग्राम फिर देखेंगे ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया से स्टेन क्यों लीक हुआ. ठीक है, तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया ने कलर को क्यों रिटेन किया, बिकॉज पहले तो सेल वॉल इज थिक, इसकी सेल वॉल थिक है, एंड द सेकेंड रीजन इट हैज वेरी लो कंटेंट ऑफ वेरी लो लिपिड कंटेंट, लो लिपिड कंटेंट. अब आपको पता है कि जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स होते हैं, खासकर एल्कोहल, ईथर, लिपिड्स आर सॉल्युबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स. लिपिड्स क्या होते हैं, दे आर सॉल्युबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स. तो जब ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को एल्कोहल में डिप किया तो उसके सेल वॉल में कम लिपिड थी, तो कम लिपिड जो है डिजॉल्व हुआ ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के साथ, और जिसके चलते कम लिपिड जो है सेल वॉल से बाहर आया, कम लिपिड सेल वॉल से बाहर आएगा, और ये जो स्टेन थे, जो स्टेन था, जो कलर था, किसके साथ बॉन्ड होता है, वो फिक्स होता है लिपिड के साथ, तो जब सेल वॉल से लिपिड लीक आउट करेगा तो उसके साथ स्टेन भी बाहर आएगा. लेकिन अगर लिपिड का कंटेंट कम है तो कम स्टेन बाहर आएगा, है ना. इसीलिए ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया दे वर एबल टू रिटेन द स्टेन. ठीक है, बट इन केस ऑफ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया उनमें क्या होता है, लेट्स सी. ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में क्या होता है, एक तो इनकी सेल वॉल जो होती है काफी थिन होती है, दे हैव वेरी थिन सेल वॉल एज कंपेयर टू ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, सो दे आर लेस कैपेबल टू रिटेन द स्टेन. सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन इज हाई लिपिड कंटेंट. अब मैंने बताया कि जो स्टेन होता है, ठीक है, जो स्टेन जो केमिकल्स होते हैं, दे स्टेनिंग केमिकल्स दे बाइंड विद द लिपिड इन द सेल वॉल, और जब हम सेल को ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिप कर रहे हैं तो एल्कोहल या एसीटोन जो भी है वो इट विल डिजॉल्व द लिपिड, लिपिड को डिजॉल्व करके वो सेल से बाहर निकालेगा. अब जब लिपिड सेल से बाहर आएगा तो उसके साथ जो अटैच जितनी भी स्टेन्ड मॉलिक्यूल्स होंगे, स्टेनिंग केमिकल्स होंगे, दे विल कम आउट. जितने भी स्टेन्ड इनके साथ बाउंड होते हैं वो स्टेन भी बाहर आ जाता है. ठीक है, तो दिस इज द रीजन ऑफ द डी स्टेनिंग ऑफ द बैक्टीरिया ऑफ ग्राम नेगेटिव सेल्स बैक्टीरिया. ठीक है, तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में डी स्टेनिंग का रीजन, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन. ठीक है, इसके बाद उन्होंने नेक्स्ट स्टेप क्या परफॉर्म किया, द लास्ट स्टेप वॉज द स्टेनिंग ऑफ बैक्टीरियाज बाय सेफ्रेनिन. ठीक है, सेफ्रेनिन से स्टेन करने के बाद क्या देखा, सेफ्रेनिन से स्टेन करने के लिए करीब उन्होंने 20-30 seconds तक सेफ्रेनिन सोल्यूशन में स्लाइड को रखा, उसके बाद फिर ऑब्जर्व किया माइक्रोस्कोप में, तो उन्हें कुछ बैक्टीरिया पर्पल कलर, कुछ बैक्टीरिया पिंक कलर के दिखाई दिए, जो कलरलेस बैक्टीरिया हो गए थे, जिन बैक्टीरिया ने अपना स्टेन रिमूव कर दिया था, दे टर्न पिंक इन कलर, पिंक, एंड द रेस्ट सम बैक्टीरियाज आर ब्लूइश पर्पल इन कलर. ठीक है, सो द बैक्टीरिया विच टर्न्स पिंक इन कलर दे आर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, एंड दीज आर द ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया. ठीक है, तो जो ग्राम क्रिश्चियन ग्राम की जो टेक्निक है ग्राम स्टेनिंग की, इसने इस टेक्निक से इट इज वेरी मतलब वेरी इजली इट कैन डिफ्रेंशिएट बिटवीन द वी कैन डिफ्रेंशिएट बिटवीन ग्राम पॉजिटिव एंड
gram-negative bacteria, and that is why this technique is also known as differential staining technique. So gram staining technique is also known as differential staining technique. Now let's see some metabolic functions performed by the bacteria. The first is respiration. Bacteria perform different types of the respiration. They perform aerobic as well as anaerobic, both the type of respiration. And on the type of the respiration, there are four types of the bacteria. They are as follows. Let's see those four types of the bacteria. First is obligate aerobes. Such type of bacteria, they can respire only in the aerobic condition, and they cannot survive. They cannot survive in the absence of the oxygen, right? So can respire or can survive only in aerobic condition. Yani ki oxygen requirement is present there. Theek hai? Example, Bacillus subtilis. Bacillus subtilis, right? Next type of bacteria is obligate anaerobe. Such type of bacteria, they can survive only in the absence of oxygen. The presence of oxygen is not their requirement. Okay? They can respire in the absence of oxygen. Can survive in anaerobic condition. Example, Clostridium acetobutylicum. Third type of bacteria is facultative aerobes. Facultative aerobes. These bacteria normally respire in anaerobic condition. Facultative aerobes, they generally respire in anaerobic condition, but they can respire or they can survive in aerobic condition also. So normally respire in anaerobic condition, theek hai, but facultative aerobe ki baat kar rahe hain, they can generally they respire in anaerobic condition. Normal condition kya hoti hai inke respiration ki? Anaerobic condition, but can survive in aerobic condition also, ठीक है? Aerobic condition में भी ये survive कर देंगे. Example is Rhodobacter, ठीक है? And the last type of bacteria is facultative anaerobes. Just इसका opposite हो जाएगा. Facultative anaerobe जो है normally they survive in aerobic condition. Normally they respire in aerobic condition. ठीक है? But they can survive in anaerobic condition also. Can survive in anaerobic condition also. ठीक है? Example, Clostridium tetani. Tetanus cause karta hai Clostridium tetani, the bacteria which causes the tetanus. So these are the four types of the bacteria on the basis of the types of the respiration.